तो अभी है हम लोग अहमदाबाद में और यहाँ बहुत ही अच्छा वेदर हो गया, तेज बारिश, और अविन्या एंड मम्मा पूरे बारिश में भीग चुके हैं। हाउ वाज द एक्सपीरियंस? फर्स्ट टाइम है ना? तो मैं तो पूरे भीग गया हूँ। हम लोग आए थे अभी स्वामीनारायण मंदिर, और जैसे ही हम लोग पहुँचे एंट्रेंस के पास और बारिश स्टार्ट हो गई, और फिर हम बहुत तेज़ बारिश हुई तो हम पूरा भीग भी गए हैं। और अब हमें आई थिंक यहाँ से दूसरा टेम्पल जाएंगे हम, उसके बाद